ऐसा बोलने वाले रतन टाटा का जन्म अठाईसो सत्तीस को मुंबई में हुआ था, तो था। उनके पिता टाटा थे और माता सोनू टाटा ने, ने अपनी स्टील में काम करना शुरू किया और धीरे धीरे समूह के अन्य कंपनियों में भी काम किया रतन रतन टाटा उन्नीस सौ इक्यानवे में रतन टाटा टाटा समूह के अध्यक्ष बने उनके नेतृत्व में टाटा समूह ने कई नए क्षेत्र जैसे टेरा मोटर हो गए टेलीकॉम और एविएशन टाटा टाटा ने टाटा स्टील टाटा मोटर्स और टाटा सर्विसेज और टाटा टेली सर्विस जैसी कंपनियों को वैश्विक स्तर पर मजबूत किया और टाटा भारतीय उद्योग जगत के महान नेताओं और प्रेरणादायी व्यक्ति थे उनका नाम देश विदेश में सशक्त व्यवसाय और सशक्त व्यवसाय और व्यक्ति के रूप में जाना जाता है वो एक ऐसे व्यक्ति जी जिनकी दूरदृष्टि नैतिक मूल्य और समाज सेवा समर्पण नहीं गए बल्कि उन्हें एक सही फैसला लेने पर मेगा यकी नहीं सही फैसला लेने पर महंगा यकी नहीं मैं फैसला लेता हूँ फिर उसको सही करता हूँ ऐसा बोलने वाले दिसंबर उन्नीस सौ सत्तीस को मुंबई में हुआ था उनके पिता नवर टाटा थे और माता सोनू प्राप्त की उन्होंने उन्नीस सौ बासठ में टाटा में काम करना शुरू किया और धीरे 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 समूह के ते अन्य कंपनियों तो में भी काम किया रतन रतन टाटा उन्नीस सौ इक्यानवे में अध्यक्ष बने उनके नेतृत्व में टाटा समूह ने कई नए और टाटा टेली सर्विसेज जैसी कंपनियों को वैश्विक स्तर पर प्रस्तुत किया और टाटा भारतीय उद्योग जगत के महान नेता तो और प्रेरणादायी व्यक्ति थे उनका नाम देश विदेश में सशक्त व्यवसायी और सशक्त व्यवसायदायी व्यक्ति के वो एक ऐसी व्यक्ति थे जिनकी दुर्दृष्टि नैतिक मूल्य और समाज सेवा समाप्त नहीं पर्थ बनी गयी बल्कि उन्हें एक के किया। उन्ता कहना, उन्ता कहना सही फैसला लेने पर मेरा एक नहीं सही फैसला लेने पर महिला एक ही नहीं मैं फैसला लेता हूँ फिर उसको सही करता हूँ ऐसा बोलने वाले रतन शाका का जन्म अट्ठाईस दिसम्बर उन्नीस सौ सत्तीस को मुंबई में हुआ था

धीरे-धीरे समूह के गए गए भी जैसे ऑटोमोबाइल टेलीकॉम और टाटा स्टील टाटा मोटर और टाटा सर्विसेज और टाटा टेली सर्विसेज जैसी कंपनियों को वैश्विक स्तर पर प्रस्तुत किया

ऐसा बोलने वाले रतन टाटा का जन्म अट्ठाईस को मुंबई में हुआ था उनके पिता नवर टाटा थे और माता सोनू टाटा की उन्होंने उन्नीस सौ बासठ में टाटा स्टील में काम करना शुरू किया और धीरे धीरे समूह के अन्य कंपनियों में भी काम किया रतन रतन टाटा उन्नीस सौ इक्यानवे में रतन टाटा टाटा के अध्यक्ष बने उनके नेतृत्व में टाटा समूह ने कई नए क्षेत्र जैसे मोटर्स और टाटा टेली सर्विसेज जैसी कंपनियों को वैश्विक स्तर पर प्रस्तुत किया और ज्यादा भारतीय उद्योग जगत के महान नेता तो और प्रेरणादायी व्यक्ति थे उनका नाम देश विदेश में सशक्त व्यवसायदायी के रूप में वो एक ऐसे व्यक्ति थे जिनकी दुर्दृष्टि नैतिक मूल्य और समाज सेवा समर्पण नहीं गयी उन बल्कि उन्हें एक उनका कहना, उनका कहना सही फैसला लेने पर मेरा एक नहीं सही फैसला लेने पर महिला यकीन नहीं मैं फैसला लेता हूँ फिर उसको सही करता हूँ ऐसा बोलने वाले रतन टाटा का जन्म अट्ठाईस दिसंबर उन्नीस सौ सत्तीस को मुंबई में हुआ था, था, था

उनका कहना उनका कहना था कि सही फैसला लेने पर नहीं, फैसला लेने पर महंगा की जन्म अट्ठाईस को मुंबई में हुआ था उनके पिता नवर टाटा थे और माता सोनू टाटा थी रतन टाटा ने अपनी शिक्षा को विश्वविद्यालय प्राप्त की उन्होंने उन्नीस सौ बासठ में प्राप्त की उन्होंने उन्नीस सौ बासठ में काम करना शुरू किया

और ज्यादा भारतीय उद्योग जगत के महान नेता और प्रेरणादायी व्यक्ति थे तो उनका नाम देश विदेश में केवल व्यवसायिक गई बल्कि उन्हें एक मानवतावादी व्यक्ति के रूप में स्थापित किया उनका कहना उनका कहना था सही फैसला लेने पर मेरा यकीन नहीं सही फैसला लेने पर महंगा यकीन नहीं मैं

वो एक ऐसे व्यक्ति जिन्हें दुर्दृष्टि नैतिक मूल्य और समाज सेवक समाप्त नहीं केवल वैसा ही सफल बनी बल्कि उन्हें एक द्वार मानवता वाले व्यक्ति के रूप में स्थापित किया उनका कहना उनका कहना था कि सही फैसला लेने पर मिला